देखिए ये गंदी बच्ची, इसका नाम है रुइश, और ये देखिए आलू कैसे खा रही है विद बटर। फर्स्ट टाइम। फर्स्ट टाइम। मुंह में लेने को तैयार नहीं है, खाना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है इसको। और अभी जब इसके मुंह में डाले थे ना तो चटकारे मार के खा रही थी। नहीं, इसको गंदा लग रहा था। तो ये मैं क्या खा रहा हूँ, मीठा क्यों नहीं है? Miss Polly had a dolly who was sick. So she called for a doctor to be quick. So doctor came with his hat and his bag. Knock on the door with a बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा, नहीं अच्छा लग रहा है। बस ये और लास्ट लास्ट लास्ट, बस बस बस, और नहीं खिलाऊंगी आपको। बंद कर दो। हाँ, देखिए देखिए देखो देखिए देखो इसका जैसे कितना खट्टा है, फीका है, वो भी कुछ नहीं है इसमें नमक के अलावा। तब मैं भी खा के दिखा दूंगा सबको, और ना फोकस। संभालने की बात कर रहे थे तुम। कल की माँ जी, मुझे इसका अंदाजा नहीं था, लेकिन हम लोगों के साथ 100% नहीं थे, हमारी जीत तो तय है। चलो ओके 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 चलो, लड़ाई के बीचों बीच ले चलो, भरोसा रखो। साफ हो गया, अब आपको कहते हैं ओके सिस्टम।